यूपी के बांदा में अवैध अतिक्रमण हटाने के दौरान हादसा हुआ है। सड़क किनारे अतिक्रमण हटाते समय बुलडोजर पर 3 मंजिला मकान गिर गया। अवैध अतिक्रमण हटाने के दौरान ये बड़ा हादसा हुआ है। हादसे में बुलडोजर चालक गंभीर रूप से घायल हुआ है। हादसे का लाइव वीडियो कैमरे में कैद हुआ। जिला प्रशासन की टीम अब मलबा हटाने में जुटी हुई है। ये तस्वीरें देखिए, बुलडोजर जब वहां पे अतिक्रमण हटा रहा था तो एकाएक बुलडोजर के ऊपर ही 3 मंजिला मकान गिर गया। यूपी के बांदा से ये तस्वीरें सामने हैं।